हेलो एवरीवन, वेलकम टू लाइव का डेटा रिकवरी। देखिए हमारे पास एक ये कस्टमर की ड्राइव आई थी। कस्टमर का प्रॉब्लम था, ड्राइव में क्लिकिंग साउंड आ रहा है। देन हम लोग उसको क्लीन रूम लैब में ओपन करें तो आप देख सकते हैं क्लीन लैब में ओपन करने के बाद देखिए इसमें पूरे एंड्स थे। तो देखिए इसमें पूरे चुमटियाँ थे इसमें। देखिए अगर आप पीसी को सही मेंटेन नहीं करें, अगर आप पीसी को अगर क्लीन नहीं करते रहे तो देखिए ऐसा प्रॉब्लम हो के पूरा अंदर पूरा डैमेजेस होके ऐसा पूरा डैमेज होके आपका डेटा भी लॉस होता है, आपका प्लेटर भी लॉस हो सकता है। तो देखिए आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, देखिए पूरे बैंड से पूरे चुंटियाँ इसके अंदर, तो इसका पूरा फुल डस्ट भी था। तो देखिए आपके पीसी को आप क्लीन करते रहिए, नहीं तो आप ड्राइव में ऐसा प्रॉब्लम आ जाएगा ना, आपका डेटा भी लॉस हो जाएगा। तो देखिए हम लोग इसका पूरा क्लीन करें, क्लीन करने के बाद इसका स्पेशल टूल से हेड रिप्लेसमेंट करके देन पूरा ड्राइव को क्लीन करें हम लोग। डस्ट पूरा क्लीन करने के बाद इसका रिकवरी प्रोसेस हम लोग स्टार्ट करें। तो देखिए सॉफ्टवेयर को कनेक्ट करने के बाद इसका रिकवरी ट्रांसलेटर रिपेयर करके, फर्मवेयर रिपेयर करके रिकवरी प्रोसेस स्टार्ट कर दिया। थैंक यू फॉर वॉचिंग लाइव का डेटा।